दोस्तों, कहानी सुनो। एक घना जंगल था। इस जंगल में बहुत सारे पेड़ भी हैं। बहुत सारे पेड़ हैं इस जंगल में। चलिए जंगल में चलते हैं अंदर। इसमें तो बहुत सारे जंगली जानवर, शेर, चीते, भालू, हाथी आदि बहुत सारे जानवर भी इस जंगल में हैं। देखो, जिराफ, शेर, जेब्रा, काफी सारे। एक चिड़िया इस जंगल की तरफ उड़ती हुई आ रही है। चिड़िया लगातार उड़ रही है। कहाँ जाना चाहती हो चिड़िया रानी? चिड़िया उड़ रही है। चिड़िया ने इस जंगल में अपने अंडे रखे हुए हैं एक पेड़ पर। देखिए, 3 अंडे हैं, घोंसला बनाया हुआ है। इन अंडों को देखकर एक छिपकली, बड़ी सी छिपकली देख रही है इन अंडों को। छिपकली तो इन अंडों के पास आ रही है। प्यारे बच्चों, देखिए छिपकली अंडों के पास आ रही है, लगातार दौड़ती जा रही है। कहीं ऐसा ना हो कि वो इन अंडों को खा ले। इसने तो अंडों को खाना ही शुरू कर दिया। ये तो सारे अंडे इस चिड़िया के खा गई। ओहो, अब चिड़िया क्या करेगी? ये तो अंडों को खाती जा रही है। इसने पूरा चिड़िया का घोंसला खाली कर दिया है। चिड़िया बहुत परेशान होगी। कितना रोएगी ये चिड़िया। चिड़िया आ भी गई और उसने देखा कि उसके अंडे इस घोंसले में नहीं है। अब चिड़िया क्या करेगी? चिड़िया ने देखो बाज बुलाया है। बाज आ रहा है उड़ता हुआ। बाज आया और उसने इस छिपकली को मार दिया। कहानी खत्म।